अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जो मैंने ब्लूटूथ हेडफोन जो मंगाया था दोस्तों, वो एकदम अच्छे वर्किंग कंडीशन में है अभी मेरे पास और अच्छे चल रहे हैं। उसका बैटरी बैकअप भी एकदम अच्छा आ रहा दोस्तों। इसलिए मैंने आपको बताने के लिए इस वीडियो को बनाया हूँ दोस्तों। इस वीडियो को पूरा देखना दोस्तों, बिल्कुल भी स्किप मत करना। मैं पूरा सब कुछ इस वीडियो में क्लियर करूँगा। तो दोस्तों मैं इसको कैसे यूज़ कर रहा था, दिन भर तो टाइम नहीं मिलता। काम पे से 6 बजे के बाद 6-7 बजते मेरे को आने को घर पे। 7 बजे से लेके तो रात में 1 बजे तक मैंने इसको लगा कर कान में सुना, तो 1 बजे तक उसने बैटरी बैकअप दिया मेरे को। 1 बजे के बाद उसकी चार्जिंग ख़त्म हो गई, यानी कि 7 से 1 यानी कितने घंटे हो गए टोटल, आप समझ सकते हैं। तो इतना अच्छा बैटरी बैकअप है इसका। और उसको चार्जिंग करने में दोस्तों 1 घंटा उसको लग जाता है, उसको चार्जिंग करने के वास्ते। और उसके जो अंदर जो ब्लूटूथ जो है उसको भी 1 घंटा लग जाता है चार्जिंग के लिए, और 1 घंटे में जल्दी से चार्जिंग भी हो जाता है। और काफ़ी अच्छा है दोस्तों। चाइना प्रोडक्ट है मगर बिल्कुल भी अच्छा है। एक एक पीस बोलने से पे अच्छा भी लिखा। तो बॉक्स पे कहीं नहीं लिखा है बैटरी कितने एमएच की बैटरी है, बॉक्स पर कहीं पर भी नहीं लिखा है। मैंने पूरा बॉक्स पूरा चारों तरफ से देखा दोस्तों, बॉक्स पर कहीं पे भी लिखा हुआ नहीं है कि बैटरी कितने एमएच की बैटरी। तो हेलो दोस्तों, अपन इसका साउंड क्वालिटी चेक करेंगे। इस मोबाइल में अपन म्यूज़िक लगाएंगे और इसका साउंड क्वालिटी देखेंगे कैसा आ रहा है। अभी मोबाइल से कनेक्ट है, ये ब्लूटूथ डिवाइस इस मोबाइल से कनेक्ट है और अपन इसका साउंड क्वालिटी चेक करेंगे दोस्तों। अभी मैं इसके अंदर म्यूज़िक प्ले करता हूँ। आवाज़ तो आ रहा हूँ आपको ठीक ठाक। तो साउंड क्वालिटी एकदम बेस्ट है दोस्तों। तो साउंड क्वालिटी एकदम बेहतरीन है दोस्तों इसकी। जैसे कि आप स्क्रीन पे सुन पा रहे हो दोस्तों और देख पा रहे हैं। तो स्टॉप कर देंगे दोस्तों इसको। बस यही वीडियो में आपको बताना था दोस्तों। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।